भालुओं के पीछे अगर ऐसी सफेद सफेद चीज लटकती हुई देखो तो समझ जाना वो टेप बॉम्ब की शिकार हो चुकी है, जो भालू के आंतों में चिपककर 30 फीट तक लंबा हो जाता है और तेजी से वजन घटाकर भालू की जान भी ले सकता है। लेकिन ये भालू के अंदर आखिर आता कहां से है? दरअसल टेप बॉम्ब्स अपने अंडे नदियों और झीलों में देती है, जिन्हें अक्सर केकड़े और झींगे खा लेते हैं। और जैसे ही ये सैल्मन मछली इन केकड़ों और झींगों को खाती है तो ये टेप बॉम्ब इन मछलियों को इन्फेक्टेड कर देती है। और जैसे ही भालू इन इन्फेक्टेड मछलियों को खाती है तो टेप बॉम्ब इनके आंतों में जाके चिपक जाता है। फिर जब भालू पूप करते हैं तो ये टेप बॉम्ब इनके पीछे से लटकने लग जाता है।